गिर गई क्या? गिर गई क्या? साल की पहली बारिश, इस साल की पहली बारिश है और आज सुबह सुबह ही पानी हो गया है और सब आउट ऑफ कंट्रोल है। अरे मेरे को, कैमरामैन को मत भिगा। इसी हाँ, बोलते रहो कुछ। यहाँ पर देखिए, यहाँ पे ज़्यादा डूब गए हैं। स्विमिंग पूल छत पे ही बना है हम लोग को कहीं जाने का। स्लाइडिंग करो, हाँ स्लाइडिंग। देखना टाइल्स पूरा ऊपर नीचे भी, उसमें चोट लग जाएगा। देखिए मौसम, पटना का मौसम है ये। सुबह सुबह ही आज बारिश हो रही है। गंगा नदी है, उधर पुल है, कुछ नहीं दिख रहा है। सुबह के 7-8 बज रहे हैं। हाँ क्या बना हुआ? ये बारबेक्यू के लिए है, कभी बनता नहीं है, सिर्फ रखा हुआ है। ये झरना है, नेचुरल झरना है ना। इधर पानी नहीं है, इधर का ठीक है, इधर ड्रेन है। अच्छा, छत पर से पानी ड्रेन हो चुकी है, जबकि इस साइड नाला बंद है और हमने बंद नहीं किया है, इसलिए कोई बोल भी नहीं सकता है कि मैंने कर दिया हो। कैसा लग रहा है बोलिए? मस्ती किसने कराया? मम्मा, मम्मा तो सो रही है, मम्मा को पता कहाँ चलेगा। अरे क्या कर रहा है तू लोग? देखिए गाइस, बच्चे की मस्ती। कुछ गेम करो, गेम, कुछ गेम है दिमाग में। वो थूक रहा है तो अपने ही शरीर पे गिर रहा है उसके। इसको छोटा सा ब्लॉग बनाएंगे हम लोग, ज़्यादा बड़ा नहीं बनाएंगे, है कि करने को कुछ है नहीं सिवाय बदमाशी के। देखो इसमें ठोकर लग रहा है, इस स्टाइल्स में। तो अच्छा हाँ, चलो चलो, वही बैलेंस करने वाला गेम करते हैं। कोई बात नहीं, कर उसी पे तो बैलेंस बनाना है। चलो कोई बात नहीं। हड्डी देखिए, वीर का स्टंट देखिए कितना कर सकता है। चलो नहीं, तुम्हारी बारी है। हैं वो डर गया, तुम करो। पीयू डर गया सो मर गया। पीयू का स्टंट देखिए, गब्बर। पीयू तो थोड़ा डेयरिंग बाज है और स्टंट बाज भी है और बैलेंस बाज भी है। गबरू मेरा, यस, इसी के साथ वीर पीयू ने। कम ऑन, यू कैन डू इट पीयू, यू कैन डू इट, यू कैन डू इट, यू कैन डू इट, या यू डिड इट। अब नहीं, इट्स टाइम टू वीर। बहुत कठिन है डगर पटघट की। वीर भी मेरा चैलेंज एक्सेप्ट करने वाला बंदा है। थोड़ा सा कम ऑन, कम ऑन, यू कैन डू इट। धीरे धीरे देखिए वीर का बैलेंसिंग कैपेसिटी। वीर सिर्फ नाम का वीर नहीं है, काम का भी वीर है। लोग इसे ओहो हो लास्ट टाइम। हाँ तो टी शर्ट है ना, निकल गई। हाँ गंदगी, कॉटन क्या है ना। आपको पता है, पहले आप देखे थे ना एक वीडियो, हाँ। जिसमें बारिश नहीं हो रहा है, हम लोग बारिश बोले भगवान बारिश कर दे, बारिश कर दे, तब हुआ ना। हाँ आज रात में ही बोल दी थी क्या? पूरी रात बारिश हुई है आज। और ये लोग
आज सुबह ये लोग स्कूल नहीं गया है, सोते रह गया है बारिश के डर से, और पढ़ाई करने के बजाय यही सब कर रहा है। तो स्लाइडिंग कर लो, स्लाइडिंग। हम लोग सोचे नहीं थे कि छत पे इतना मज़ा आएगा। बारिश के साथ साथ स्विमिंग पूल फ्री मिल गया। चलिए छत के उस साइड धीरे चलना। छत के उस साइड वैसा स्विमिंग नहीं है जिस साइड जैसा कि इस साइड था। इधर नहीं है पानी, इधर वाटर लॉगिंग नहीं है। इन लोग के चक्कर में कैमरामैन भी भीग गया और कैमरामैन का कैमरा भी भीग रहा है। मैं आपको पूरे शहर का कुछ सीन दिखा देता हूँ ताकि देखने में वो हरियाली भी है, कुछ गार्डन है। योगा करेंगे बच्चे, चलो करके दिखाओ। कौन आसन कर? हाँ, कौन आसन करोगी? मुंह में पानी मत ले लेना। ये कौन सा आसन है? ये बटरफ्लाई है। और नेक्स्ट चलो तुम कौन पोज करोगे? ये कौन पोज है? कैमल पोज कर रही है पीयू। और नेक्स्ट वो ये कौन पोज है? तो सुअर पोज है क्या? सुअर की तरह है। अच्छा, मछली पोज है। पानी मत ले लेना मछली की तरह। अगला पोज। ये तो क्या कर रहा है? सुनो, मगरमच्छ बन रहा है क्या? मगरमच्छ पोज है। चलो और मस्ती हो गया, खत्म करते हैं अब। तो चेयर पोज देखिए, सबसे कठिन पोज है। और वीर बटरफ्लाई करो ताकि नौकनी तुम्हारा सॉल्व हो। ये नौकनी का कोई एक्सरसाइज नहीं करता है, खाली वीडियो बनाया और सबको ज्ञान देता है, खुद कुछ नहीं करता है। इसके लिए आप कमेंट्स करिए। उधर नहीं चलो, स्विमिंग पूल है, टूट जाएगा पैर बेटा। उस पर नहीं चाहिए, फिसलिएगा तो नीचे गिर जाएगा। ये गलत थोड़ा छत पे डिजाइन। ये रेलिंग बहुत छोटा है। ये नीचे देखिए बहुत डरावना है। कूदेगा। चलो हो गया, खत्म करिए अब। मेरे को ऑफिस जाना है ना। मम्मा आप गुस्सा करेगी, इतना ही टाइम मिला है। क्या देखिए, चलो कंक्लूड कर दो फिर। पीहू बोलो। बारिश में आप भी इंजॉय करिए, मस्ती करिए और मेमोरेबल मोमेंट बनाइए। चलिए इसी के साथ इस चैनल को हम लोग कंक्लूड करते हैं। चोट लगी पीयू को स्टैंड में। चलिए बाय बाय, टेक केयर। पंछी रोल कर रहे हैं पानी में, रोल करते हुए पार कर रहे हैं। सोरा पानी है तो ये पागल है, ये बच्चे पागल है, पागल है, पागल है। छिपा गई। देखिए ये इतना पानी में ये हालत, थोड़ा और पानी रहता तो लोग पागल हो जाते हैं।